हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है पोको M3 प्रो, हाउ टू यूज़ साउंड एंड वाइब्रेशन सिस्टम। सो गाइस, अगर आपके डिवाइस में साउंड एंड वाइब्रेशन सिस्टम में रेगुलेट नहीं है तो साइड गाइस से अपने डिवाइस में यूज़ करने के लिए आपको सिंपली अपने डिफ़ॉल्ट सेटिंग वाले ऑप्शन पर चले जाना है। एंड जैसे आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाएंगे, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। लाइक सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल करना है एंड गाइस यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाला फीचर्स नज़र आएगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस हो जाएगा। सो गाइस, यहाँ से आप अपनी रिंगटोन, अलार्म, इवेंट एंड नोटिफिकेशन वाली सेटिंग भी जो अपना है यानी कि चेंज कर सकते हैं, जो मैसेज के नोटिफिकेशंस होते हैं। एंड गाइस नीचे आपको यहाँ पर कॉल रिमाइंडर नोटिफिकेशन, इसे भी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। एंड गाइस म्यूज़िक पैड, लाइक आप फ्री फायर खेलते हैं, आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हैं। एंड नीचे गाइस आपको यहाँ पर वाइब्रेट वाला कॉल्स, इसे भी ऑन कर लेना है। एंड वाइब्रेंट इन साइलेंट मोड, जैसे आपके मोबाइल पे कॉल आएगा या फिर आपका मोबाइल साइलेंट पे होगा, तो जैसे आपको कॉल आएगा तो आपको आपका मोबाइल वाइब्रेट होने लगेगा एंड आपको पता चल जाएगा। एंड गाइस सिंपली आपको वाइब्रेट वन टैप लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर 3 फीचर्स नज़र आएंगे, लाइट, मीडिया, स्ट्रॉन्ग। तो लाइक मैं लाइट पर रख देता हूँ, तो मुझे लाइट पसंद है तो लाइट पर रख देता हूँ गाइस। इससे आपका मोबाइल जो जैसे आप बेक करेंगे तो आपका मोबाइल यहाँ पर वाइब्रेट होगा हल्का हल्का। तो गाइस, ये था आज का हमारा टॉपिक। अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। जय माता दी।